अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। तो आज हम आपको इसमें सिखाएंगे कि एब्डोमेन एग्जामिनेशन कैसे की जाती है। तो सबसे पहले हमारे पास इंस्पेक्शन करते हैं। इंस्पेक्शन में हमारे पास जो है हम ये देखते हैं कि कोई एब्डोमेन में कोई ऑपरेटिव स्कार तो नहीं है और उसके अलावा कोई अम्बिलिकल हर्निया तो नहीं है। ये हम इसमें इंस्पेक्शन में देखते हैं। ठीक है, ये हम क्लिनिकली बैक साइड पे जो एग्जामिनेशन करते हैं उसमें हम आपको बता रहे हैं। अब नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है पल्पेशन। पल्पेशन हमारे पास दो किस्म की हैं, एक डीप और सेकंड जो है सुपरफिशियल। अच्छा, जो इसके अंदर सुपरफिशियल है उसमें हम देखते हैं कोई मास तो नहीं है। अच्छा, नेक्स्ट हमारे पास जो है डीप में हम विज़रू को कोई विज़रू में गैली नहीं है, कोई आपका भला रहे इसमें कोई ऑर्गन तो नहीं बढ़ा हुआ। हम इसमें ये चीज़ देख रहे होते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है परकशन। परकशन में हम ये देखते हैं 2 to 3 फिंगर्स रख के हम कोई बॉडी में फ्लूइड तो नहीं या परकशन एबनॉर्मल तो नहीं आ रहा, हम इसमें ये देखते हैं। अच्छा, आपको मैं ये बात इसमें बताता चलूँ कि हम ये शॉर्ट वीडियो इस वजह से इसमें आपको ये इसमें ये इतना समझाना चाह रहे हैं कि क्लिनिकली बैक साइड पे हम लोग एब्डोमेन एग्जामिनेशन किस तरह करते हैं। क्योंकि लॉन्ग के लिए तो आपके लिए क्या नाम है, उसके लिए तो आप बिल्कुल डिटेल में जाने के लिए उसके लिए तो बहुत लॉन्ग वीडियो करनी पड़ेगी कि शॉर्ट में आप किस तरह कर सकते हैं। फोर्थ नंबर पे हमारे पास आ जाता है ऑस्कल्टेशन। ऑस्कल्टेशन हम लोग स्टेथोस्कोप ले लेंगे सबसे पहले। तो उसमें हम ये देखेंगे कि कोई बाउल साउंड तो नहीं है, गट साउंड्स पॉजिटिव हैं या नहीं हैं। अब बाज़ औक़ात जो स्टूल वगैरह पास नहीं कर रहे होते हैं तो सबसे पहले आपने गट साउंड सुनने होते हैं, उसके बाद फिर आपने कोई भी ग्लिसरीन सपोजिटरी या एनीमा देना होता है।